वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका हेल्थ केयर ऑफ इंडिया में। और आज मैं बात करूंगा सिफोडोक्सिन के बारे में और लेवोसल्बुटामोल, एमरोडिलेक्स, जो कि एक खांसी का साल्ट है और छोटे बच्चों को ये दी जाती है, जो मेडिसिन डॉक्टर द्वारा समझाई जाती है। तो यदि किसी बच्चे को खांसी वगैरह हो, निमोनिया या छाती वगैरह बोल रही हो या कफ वगैरह जमा हो, तो आप उस कंडीशन में ये मेडिसिन दे सकते हैं। आज मैं आपको इसका पूरा ट्रीटमेंट बताऊंगा, डॉक्टर द्वारा क्या क्या ये पेशेंट को दिया जाता है छोटे बच्चों के लिए। और 5 से 7 साल के 10 साल के बच्चे तक को आप ये दे सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, ताकि नई नई वीडियो नोटिफिकेशन आपके सामने दोस्तों आती रहे। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा दोस्तों ये लेवोसल्बुटामोल, जो कि सल्फेट एम्ब्रोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड सस्पेंशन सिरप है ये, जो कि आस्थोराइड के नाम से आपको मेडिकल से आसानी से मिल जाएगी। और किसी भी मेडिकल से आप ये ले सकते हैं, आस्थोराइड या बेंजिकफ एलएस जूनियर सेम ही है। ये भी 60 ml में, ये भी 60 ml में है। और एक ये है जो कपशोर एलएस जूनियर, ये तीनों सेम ही है, 60 ml में है, आपको मेडिकल से मिल जाएगी। यदि किसी बच्चे को खांसी हो, छाती वगैरह जाम हो या कफ वगैरह जमा हो, बलगम वगैरह आ रही हो, तो उनको ठीक करने में ये काफ़ी मदद करती है और डॉक्टर द्वारा ये उनको दी जाती है। आसानी से आपको मेडिकल से मिल जाएगी। अलग अलग इनके नाम हैं, पर कंपनी इसके अंदर मतलब साल्ट सेम ही है। जैसे कि कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर ये देख लीजिए, लेवोसल्बुटामोल 0.5 mg डाला गया है। एम्ब्रोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड इसके अंदर 15 mg डाला गया है। तो आप छोटे बच्चों को दे सकते हैं और डॉक्टर की राय लेके ये दें, ऐसे ना दें। और बात करें इसकी यूज़ की, तो आप दिन में 3 बार भी दे सकते हैं बच्चों को। और 2 से 3 दिन लगते हैं खांसी ठीक होने के लिए। तो उसके बाद आपको ये, अच्छा इसकी प्राइस की बात करूं तो लगभग आपको 70 रुपये की, 60 रुपये की मेडिकल से आसानी से मिल जाएगी। और एक ये टेबलेट है जो कि मोंटलोकास टेबलेट है, छोटे बच्चों के लिए बनाई गई। ये भी डॉक्टर द्वारा डोज दी जाती है, जो कि इस खांसी के साथ ये दी जाती है छोटे बच्चों को। ये सिर्फ रात को एक ही बार देते हैं। इसके अंदर टेबलेट है, 10 टेबलेट। और ये मैं आपको खोल कर दिखा देता हूँ। इसकी प्राइस की बात करें तो लगभग आपको 60 रुपये का ये पूरा 10 टेबलेट का पत्ता मिल जाएगा आपको। पेडीमाउंट एलएस किट के नाम से आपको आसानी से मेडिकल से मिल जाएगा। तो आपको ये सोते वक्त रात को बच्चे को देनी होती है, ये डोज रहती है इसके साथ। उसके बाद करते हैं सिफोडोक्सिन प्रोक्सिटल फॉर ओरल सस्पेंशन सिरप, जिस पे मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई है। ये 100 mg है, जो कि 5 ml में है। और इसके अंदर मिनरल वाटर होता है, जो आपको मिलाना है उसमें मेडिसिन में, और अच्छे से मिला के बच्चों को देनी होती है। और दिन में 2 बार आप ये दे सकते हैं। ये देख लीजिए, अगर आप ड्रॉप के माध्यम से दे तो आपको जैसे डॉक्टर बताते हैं कि ढक्कन में डालनी है, तो उसमें आप डाल सकते हैं। उसके बाद आगे ड्रॉपर से दे सकते हैं। इसकी प्राइस की बात करें तो लगभग 170 रुपये की आपको मेडिकल से आसानी से मिल जाएगी। और 3 से 5 दिन के अंदर ये चलती है। उसके बाद ये यूज़ नहीं कर सकते आप। सिफोडोक्सिन ड्राई सिरप है ये। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को यदि आप नए हो मेरे चैनल पे, ताकि आपके पास नई नई वीडियो नोटिफिकेशन आ सके और मेडिसिन की जानकारी आपको दोस्तों मिल सके। थैंक यू दोस्तों।